देखिए बच्चों, ये हमारा ट्रैक्टर आ चुका है ग्रीन कलर, और ये हमारा ट्रोला, ये हमारी बस आ चुकी है। देखो बच्चों कितनी प्यारी लग रही है, वाह वेरी नाइस। ये हमारा गाड़ियों वाला ट्रोला आ चुका है। देखो बच्चों ये हमारा ट्रैक्टर, ये हमारा लोडर आ चुका है, येलो और रेड कलर के अंदर है। देखो बच्चों कितना प्यारा लग रहा है। देखो बच्चों ये हमारा बत्तख, ये हमारी बस आ चुकी है। देखो बच्चों पिंक कलर की बाउंड सीटर, देखो बच्चों कितनी स्पीड से चल रही है, वाह। अब बच्चों इसको यहाँ पर पार्किंग अंदर डाल देते हैं इस ट्रोले के पीछे। ये हमारा येलो कलर का ट्रोला है। देखो बच्चों ये हम इसको अंदर लोड करेंगे गाड़ियों को। देखिए बच्चों इसको यहाँ पर रोक देते हैं। देखिए बच्चों ये हमारा ट्रेन का इंजन, ये हमारी गाड़ियाँ, देखो बच्चों कितनी सारी गाड़ियाँ, वाह। ये हमारा स्कूटर है बच्चों, इसको स्कूटर को इस ट्रोले के अंदर लोड करेंगे। देखिए बच्चों कितना प्यारा लग रहा है, वाह वेरी नाइस। देखिए बच्चों ये तब तक इस चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। देखिए बच्चों इसका डाला खोल दिया ट्रोले का। देखिए बच्चों कितना प्यारा लग रहा है। अब बच्चों इसके अंदर इस बस को लोड करेंगे। देखिए बच्चों वाह वेरी नाइस। ये हमारी दूसरा लोडर आ चुका है। देखिए बच्चों वाह। अब बच्चों इसको अंदर लोड कर दिया है। देखिए बच्चों वाह वेरी नाइस। अब बच्चों ये हमारी कार आ चुकी है ब्लू कलर के अंदर, इसको यहाँ पर लोड कर देते हैं। देखिए बच्चों कितनी प्यारी लग रही है। ये हमारी दूसरी कार आ चुकी है। देखो बच्चों वाह वेरी नाइस। अब बच्चों इस बस के डाले को वापस बंद कर देते हैं। देखिए बच्चों वाह वेरी नाइस। अब बच्चों इसको दूसरे स्थान पर लेकर चलते हैं। टे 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 टे। अब बच्चों इसको यहाँ पर पार्किंग अंदर खड़ा करेंगे। अब बच्चों इन गाड़ियों को नीचे उतारेंगे। देखिए बच्चों वाह। अब बच्चों इसको यहाँ पर खड़ा कर दिया है। देखो वेरी नाइस। अब बच्चों इन गाड़ियों एक एक करके अनलोडिंग करेंगे। देखिए बच्चों ये हमारी ब्लू कलर की कार है। देखो बच्चों ये हमारी दूसरी ब्लू कलर की कार, वाह। छोटी छोटी कारें हैं बच्चों। ये हमारा छोटा वाला लोडर, देखो बच्चों वेरी नाइस। ये हमारा येलो कलर के अंदर है। देखो बच्चों इस लोडर के पास में खड़ा कर दिया है। ये हमारा स्कूटर आ चुका है। देखो बच्चों रेड और वाइट कलर के अंदर है। देखो बच्चों ये हमारी बस आ चुकी है येलो कलर के अंदर। देखो बच्चों वाह कितनी प्यारी लग रही है, वेरी नाइस। अब बच्चों इसको यहाँ पर खड़ा कर दिया है इस ट्रोले को। देखो बच्चों ये हमारी गाड़ियाँ, ट्रैक्टर, ये हमारा पानी का टैंकर, देखो बच्चों कितने प्यारे लग रहे हैं, वेरी नाइस। अब बच्चों ये हमारा पानी का टैंकर आ चुका है। देखिए बच्चों ये हमारा छोटा लोडर, वाह वेरी नाइस। ये हमारा छोटा बाबू, ये हमारी गौ गाय आ चुकी है। देखो बच्चों इस गाय को यहाँ पर खड़ा कर देते हैं इस जेसीबी के पास में। देखो बच्चों वाह कितनी प्यारी लग रही है, वेरी नाइस। ये हमारी गाय व्हाइट कलर के अंदर है। ये हमारा छोटा बाबू, देखो बच्चों कितना प्यारा लग रहा है, वाह वेरी नाइस। अब बच्चों इसको गाय के पास में बैठा देते हैं। देखिए बच्चों ये हमारा शेर, ये हमारी छोटी बत्तख बच्चा आ गया है। देखिए बच्चों कितना प्यारा लग रहा है, वाह। इसको यहाँ पर बैठा दिया। देखिए बच्चों ये हमारा घोड़ा, वाह वेरी नाइस। अब बच्चों इस घोड़े को यहाँ पर खड़ा कर देते हैं इस गाय के पास में। देखिए बच्चों कितना प्यारा लग रहा है, वाह। ये हमारा पानी का टैंकर, देखो बच्चों ये हमारी जेसीबी, वाह वेरी नाइस। ये हमारी बसें, देखिए बच्चों येलो और ग्रीन कलर के अंदर है। ये हमारा ब्लू कलर के अंदर ट्रैक्टर ट्रॉली, ये हमारा छोटा वाला पानी का टैंकर ट्रैक्टर, देखो बच्चों वाह वेरी नाइस। ये हमारा हॉर्स, देखो बच्चों कितना प्यारा लग रहा है, वाह। ये हमारी जेसीबी, ये हमारा खरगोश। देखिए बच्चों इस चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए अगला वीडियो देखने के लिए बच्चों।